दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही तो आप उसको किस तरह ठीक कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ 3 इस तरह के तरीके शेयर करूंगा। तो सबसे पहले मेथड ये है कि आपने अपने मोबाइल में हैंड फ्री लगा लेनी है या कोई भी ईयरफोन्स लगा लेने हैं। उनको लगा के आपने कोई भी सॉन्ग प्ले करना है और उसके बाद आपने ईयरफोन्स को अनप्लग कर देना है और दोबारा आपने चेक करना है अपनी साउंड को ठीक करके, तो आपके मोबाइल से आवाज़ आने लगेगी। अगर ये मेथड वर्क नहीं कर रहा तो दूसरा मेथड है कि आप अपने मोबाइल को सेटिंग्स में जाएं और सेटिंग्स में जाके सिस्टम में जाके अपने मोबाइल को रीसेट कर दें। अगर आपने रीसेट कर लिया तो आपका ये इशू ठीक हो जाएगा। और जो तीसरा मेथड है, अगर आप चाहें तो आप उसको भी कर सकते हैं। उसमें यह है कि आपने अपने स्मार्टफोन को रीस्टार्ट करना है और अगर आप रीस्टार्ट करेंगे ये तब भी आपका इशू ठीक हो सकता है। तो इन तीन मेथड में से आप इन तीन मेथड को ट्राई करके देखें। हो सकता है आपके लिए फर्स्ट मेथड काम करे, हो सकता है आपके लिए सेकंड मेथड का करे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो में।